दोस्त यह लड़का अपना बर्थडे का केक काटकर उसमें एक गिफ्ट रख देता है, जिसके बाद ये लड़का बियर की बोतल ऊपर से धोने लगता है। उतने में ये लड़की लड़के वाले केक के अंदर इंजेक्शन से जहर मिला देती है। फिर यह लड़का जिस जगह लड़की ने जहर मिलाया था उसी केक के हिस्से को लड़की को परोस देता है और खुद बिना जहर वाला हिस्सा अपने पास रख लेता है। लेकिन जैसे यह लड़का अपना हाथ धोने के लिए पीछे मुड़ता है, उतने में ये लड़की जहर वाले केक को इस लड़के के पास रख देती है और खुद बिना जहर वाला केक अपने पास रख लेती है। फिर ये लड़का उस जहरीले केक को खा लेता है। आगे इस लड़के के साथ क्या हुआ ये देखने से पहले आप भी इस तिरंगे का थोड़ा सा भी सम्मान करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फिर ये लड़का बेहोश होकर गिर जाता है।